दोस्तों अक्सर हम लोग ट्रेन के बजने वाले तेज हॉर्न से परेशान हो जाते हैं, पर क्या आप जानते हैं लोको पायलट किन किन परिस्थितियों में अलग अलग तरह से हॉर्न बजाते हैं और इसका क्या मतलब होता है, चलिए जानते हैं। वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा। एक छोटा हॉर्न, इसका मतलब है ट्रेन अब यार्ड में जाने को तैयार है, यानी अब ट्रेन की साफ सफाई होने वाली है। दो छोटा हॉर्न, इसका मतलब स्टेशन मास्टर या गार्ड से लोको पायलट को हरी झंडी नहीं मिल रही है। तीन छोटी सीटी, इसका मतलब होता है लोको पायलट का कंट्रोल इंजन से छूट चुका है और ये अपने गार्ड या ट्रेन मैनेजर को बताना चाहते हैं कि वह इमरजेंसी ब्रेक लगाकर ट्रेन को रोकें। अगर लोको पायलट चार छोटी सीटी बजाते हैं तो इसका मतलब होता है कि ट्रेन के इंजन में कोई टेक्निकल प्रॉब्लम आ गई है जिससे ट्रेन आगे बढ़ने में असमर्थ है।